बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आसिफ खान। आप देख रहे हैं मेरा व्लॉग चैनल। दोस्तों अभी ये हज़ारा एक्सप्रेस जो रोडी होम सिग्नल से क्रॉस होती हुई जो रोडी स्टेशन पर पहुँच रही है, जो कराची के लिए ये ट्रेन जा रही है। तो वीडियो को एंड तक देखिए और लाइक कमेंट सब्सक्राइब लाजमी करें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप लोगों तक आती रहे। तो ये हज़ारा एक्सप्रेस। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिए और लाइक कमेंट सब्सक्राइब लाजमी करें।